आज तो मजा आ गया, धीरे से निकल लेता हूँ। अरे ये क्या है? अच्छा बेटे, टिकटॉकिए हो, पुराने बदले निकाले जा रहे हैं। आजा बेटा आजा, तुझे अभी बताता हूँ। आज तो गया मैं पहले पर्स चेक कर लेता हूँ। अरे इसमें तो 5 ही रुपए है, फिर भी मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, ये ले। अरे तो अरे भैया बहुत दर्द हो रहा है। अरे ये क्या है? पैसे अभी इसे निकालता हूँ। अरे आंटी जी नमस्कार। हे। अरे पैसे कहाँ है? अच्छा बेटे, अभी तुझे बताता हूँ, चल मेरे साथ।